हेलो फ्रेंड्स, मैं तुषार और वर्चुअल में अभी सभी लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बहुत दिन के बाद वीडियो बना रही हूँ क्योंकि कुछ प्रॉब्लम हो गया था तो मैं मेरे घर में नहीं था, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। और जो मेरा इंटरनेट था वो भी ख़त्म हो गया था, तो मैं इसलिए वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाया। तो मैं घर में आ चुकी हूँ और मैं फिर से अपने वीडियो कंटिन्यू कर दूँगा। तो प्लीज़ कोई भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर दीजिए, क्योंकि अगर आप टॉपिक ना दीजिएगा तो मैं उसमें वीडियो नहीं बना सकता। ठीक है, तो टॉपिक दीजिए कि मैं वीडियो बना सकूं। तो चलिए, आज का जो टॉपिक है वो है जो एंट होती है, मतलब जो चींटी होती है उसके ऊपर। चलिए देखते हैं जो चींटी है उसको भगाने के लिए कौन कौन सी चीज़ लगती है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये है जो ये है हिट का ये एंटी कॉकरोच स्प्रे है। ठीक है, हिट का कॉकरोच स्प्रे है ये। और ये जो है ये लक्ष्मण रेखा है। ठीक है, ये 20 या 25 रुपए का मिलता है। और ये जो है ये मिनिमम 94 रुपीज़ का मिलता है। ठीक है, ये वाला। और ये जो सबसे बड़ी चीज़ है, ये मतलब ये एक पाउडर टाइप का है। ठीक है, इसके जो पीछे आप देख सकते हैं येलो कलर का ये एक इसका जो कैसे यूज़ करना है मैनुअल बुक भी दिया हुआ है। और ये आप देख सकते हो सामने बर्ड्स का पिक्चर भी दिया हुआ है। तो ये एक बहुत ही अच्छा एंट भगाने का दवाई है। ठीक है, तो चलिए आपको बोल देते हैं जो सबसे ज़्यादा बर्ड लवर के लिए प्रॉब्लम होती है वो है चींटी। ठीक है, हाल ही में 2 दिन पहले ही मेरी जो बटेट था, मतलब कोयल जो था, चींटी ने वो उसे एकदम मार दिया। ठीक है, दो था, दो दो को ही मार दिया। मतलब वो मैंने देखा नहीं रात में, तो उसको पूरा उसका जो पैर है उसको पूरा चींटी ने खा लिया था। मतलब पूरा खून वो निकल गया था। मैं उसे जब बाहर निकल के साफ़ कर रहा था तो मैंने देखा उसके जो फेदर है उसके अंदर भी चींटी ने पूरा घाव कर दिया। ठीक है, तो ये चींटी बहुत ही बुरा चीज़ है। आप देख सकते हैं कि आपके जो बर्ड्स के केज है, मतलब जहाँ पर इसका छिलका वगैरह गिरता है खाने का, तो उधर बहुत सारा चींटी होती है। ठीक है, ऐसी की होती है मेरे जो फिंच है, फिंच के जो अंडे होते हैं वो उस अंडे को भी वो खा लेती है, अंडे को वो छेद कर देती है अंडे में। तो ये चींटी बहुत बेकार की चीज़ है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है बर्ड्स के लिए। ठीक है, तो चींटी हटाने का सबसे बड़ा जो उपाय है वो है ये वाला चीज़। ठीक है, ये एक पाउडर टाइप का है, आई थिंक। तो ये एक चीज़ है। ठीक है, ये जो मेरा ये है जो इसका जो खुशबू लगता है मुझे, आई थिंक ये गैमेक्सिन जो पाउडर होती है बाथरूम के लिए, वही होता भी है उसमें, और कुछ जो मिला हुआ है। ठीक है, इसके डिस्क्रिप्शन में ये पेज है, मतलब ये जो अलग अलग का पेज है, इसमें बंगाली और इंग्लिश में इसका यूज़ करने का पूरा तरीका लिखा है। ठीक है, तो ये जो पाउडर है ये आप डायरेक्ट अपने बर्ड के केज में दे सकते हैं। इससे बर्ड्स को कोई भी नुकसान नहीं होता, और माइट्स और जो भी कीड़े वगैरह पड़ती है बर्ड्स के फेदर में, तो उसके बर्ड्स के फेदर में भी आप ये डाल सकते हैं। ठीक है, ये एक अच्छा चीज़ है। और ये चीज़ भी अच्छा है, मैं बोलूँगा नहीं कि ये बेकार है, ये भी अच्छा है, पर इससे जो चींटी है वो मर जाती है। ठीक है, जहाँ से वो आती है आप उस लाइन पे दे दीजिए, 1 दिन 2 दिन चींटी मर जाएगा और 2 दिन नहीं आएगा। ठीक है, और ये जो क्या होता है स्प्रे है, तो मतलब जब इससे स्प्रे करते हो तो आपके बर्ड्स के खाने वगैरह और बर्तन वगैरह, पानी के बर्तन वगैरह गिरती है। ठीक है, तो ये मत दीजिए, मैं कहूँगा, मैंने भी यूज़ किया है, ये मत दीजिए ये वाला। और ये जो है लक्ष्मण रेखा, ठीक है, ये भी अच्छा है, मैं बोलूँगा नहीं ये ख़राब है, ये भी अच्छा है। मैं इसे उस साइड से मैं दे देती हूँ तो चींटी वगैरह अंदर नहीं आता है। ठीक है, फिर भी 2 दिन बाद ये इसके एक्शन ख़त्म हो जाती है और फिर से चींटी आना शुरू हो जाती है। ठीक है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि ये वाला चीज़ आप यूज़ कीजिए। आप जिधर से बर्ड्स की सीड वगैरह लेती है, अब उधर जाके बोलिए, ये पाकिस्तान वगैरह में तो नहीं मिलता होगा,
पर हमारे बंगाल में मैं जा रही थी दुर्गापुर, और कोलकाता के भी जो लोग हैं उसको भी ये आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, अब देख लीजिए, इसका प्राइस ज़्यादा नहीं, 40 रुपये है, ओनली 40 रुपीज़ है इसका प्राइस है। तो ये आप यूज़ कीजिए, अपने बर्ड्स को चींटी के हाथ से बचाइए। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज का वीडियो का टॉपिक इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपके दोस्तों भी ऐसी प्रॉब्लम में हो रही है तो आप उसको ये वीडियो शेयर कीजिए, और प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट कीजिए कि मेरे वीडियो कैसा लगा, आपको कौन सी टॉपिक पर वीडियो चाहिए, प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद।